हाय गाइस, माई सेल्फ आर के नारायण फ्रॉम पाटलिपुत्रा एजुकेशन इंग्लिश के वीडियो लेक्चर 2 में आपका स्वागत है। तो आइए देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे बी के प्रोनाउंसिएशन रूल्स क्या है, बी का उच्चारण किस किस तरीके से होता है। तो बी क्या है, बी हम आपको बताए थे कल, पिछले वीडियो में बता चुके हैं। इट इज ए कॉन्सोनेंट, बी क्या है, एक कॉन्सोनेंट है। ठीक है। दूसरा रूल्स क्या है, इट कम्स फॉर ब, यानी बी का प्रोनाउंसिएशन जो है ब के लिए आता है। जैसे यहाँ पे है बाबा, बी ए बी ए, बाबा। ठीक है। आ की मात्रा के लिए, आ की मात्रा के लिए लगता है, पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था। तो बी फॉर ब, बी एड एच, अगर बी में हम एच जोड़ देते हैं तो क्या बन जाता है, भ बन जाता है। जैसे यहाँ पे है भारत, बी एच से भ, आ की मात्रा के लिए ए, भारत। उसी तरह से भगत, डी एच ए जी ए टी, भगत। अब आइए यहाँ पे रूल 4 में क्या है, ये आपका रूल 4 जो है वीवीआई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रूल्स है। इसमें क्या है, क्या लिखा, इफ देयर इज एम बिफोर बी वी मेक बी साइलेंट। अगर जो है एम के बाद जो है बी आता है तो बी क्या हो जाता है, साइलेंट हो जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए COM-B, अगर एम के बाद जो है बी आता है या बी के पहले एम आता है तो बी क्या हो जाता है, साइलेंट हो जाता है। जैसे इसको है, यहाँ पे वर्ड है COM-B, इसको हम लोग कॉम नहीं पढ़ेंगे, इसको हम लोग पढ़ेंगे कॉम। बी क्या है, यहाँ पे साइलेंट है, COM, इसको हम लोग कॉम पढ़ेंगे, कॉम इस कंघी। दूसरा है BOMB, इसको हम लोग पढ़ेंगे बॉम, यहाँ पे बी साइलेंट है। तीसरा है DUMB, इसको हम लोग पढ़ते हैं डम, यहाँ पे बी साइलेंट है। चौथा LAMB, लैम, यहाँ पे भी बी साइलेंट है। THUMB, थम, यहाँ पे बी साइलेंट है। तो रूल्स 4 क्या था आपका, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट था। इसमें क्या है कि अगर एम के पहले, एम के बाद बी आता है या बी के पहले एम आता है तो बी क्या हो जाता है, साइलेंट हो जाता है। उसी तरह से रूल 5B जो है आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या है, इफ देयर इज टी आफ्टर बी बी मेक बी साइलेंट। ठीक है। यानी कहने का मतलब अगर बी के बाद टी आता है तो बी क्या हो जाता है, साइलेंट हो जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए DOUBT, यानी यहाँ पे बी के बाद जो है आपका टी आया तो यहाँ पे बी क्या हो जाएगा आपका, साइलेंट हो जाएगा। यानी इसको हम लोग पढ़ेंगे DOUBT, यानी इसको हम लोग पढ़ेंगे डाउट, डाउट का मतलब शक। ठीक है। उसी तरह से इसको हम लोग यहाँ पे क्या है, बी साइलेंट है, इसको हम लोग पढ़ेंगे डेट, DEBT, डेट, डेट यानी कि कर्ज। उसी तरह से यहाँ पे है DEBTOR, डेटर, यहाँ पे भी क्या है, बी साइलेंट है, यानी टी के पहले बी आया है इसलिए बी साइलेंट है। डेटर मतलब कर्जदार। अब आइए बी के रूल्स के बारे में हम आपको बता दिए हैं, अब सी के रूल्स के बारे में जानिए। तो देखिए बचपन से तो आप ABCD पढ़ते आ रहे हैं, तो बहुत बार आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि सी को कब जो है क पढ़ना चाहिए और सी को कब स पढ़ना चाहिए। तो आइए यहाँ पे हम लोग चलते हैं, बताते हैं आपको। तो सबसे पहले जानते हैं सी है क्या। तो सी क्या है, सी एक तरह का कॉन्सोनेंट्स है, इट इज ए कॉन्सोनेंट्स। ठीक है। दूसरा रूल्स क्या है, कब क पढ़ना चाहिए यहाँ पे, इफ देयर इज AOU एंड कॉन्सोनेंट। अगर मान लिया जाए सी के बाद अगर ए आता है या ओ आता है या यू आता है या कोई भी कॉन्सोनेंट आता है तो उसका प्रोनाउंसिएट जो है हम लोग क से करेंगे। ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए उसका उच्चारण क से होगा। जैसे यहाँ पे है कॉल, CA, तो सी के बाद क्या है, यहाँ पे ए है, देखिए यहाँ पे, तो इसलिए इसको हम लोग पढ़ेंगे क, कॉल। ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे सी के बाद ओ है इसलिए इसका प्रोनाउंसिएशन क होगा, कम। यहाँ देखिए सी के बाद क्या है, कॉन्सोनेंट्स है, तो यहाँ पे भी इसको हम लोग क पढ़ेंगे, क्राइम, CRIME, क्राइम। सी के बाद फिर यू आया, इसको हम पढ़ेंगे कप। सी के बाद ए आया, इसको हम लोग पढ़ेंगे कैट। ठीक है। यहाँ पे देखिए सी के बाद कॉन्सोनेंट है, तो अगर किसी कॉन्सोनेंट सी लेटर के बाद अगर AOU और कोई कॉन्सोनेंट्स आता तो हम उसका प्रोनाउंसिएशन
क की तरह करेंगे, ठीक है, क हम लोग उसको पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पे है SHOC के शॉक, यहाँ पे भी क पढ़े, स नहीं पढ़े। यहाँ देखिए सी के बाद ओ है, ठीक है, तो इसको हम लोग पढ़ेंगे कूल। सी के बाद यू है, इसको पढ़ेंगे क्यूट। क्यूट का मतलब बहुत प्यारा, शौक मतलब अचंभित। अब आइए यहाँ पे देखिए सी को कब स पढ़ते हैं। इफ देयर इज EIY, अगर जो है सी के बाद EIY है तो जो है सी का प्रोनाउंसिएशन स की तरह होगा। जैसे यहाँ पे देखिए नीचे दिया हुआ कुछ वर्ड है CELL, ठीक है, ई आया यहाँ पे, इसको हम लोग पढ़ेंगे सेल, SELL, सेल। इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, सी के बाद आई आएगा तो हम इसको क्या स पढ़ेंगे, CT, मतलब शहर। सेल का मतलब कोशिका होता है या बैटरी भी होता है, बायोलॉजी की भाषा में इसको कोशिका बोलते हैं। उसके बाद ये है साइबर, सी के बाद बाय आया तो स की तरह इसको हम लोग उच्चारण करेंगे। फिर यहाँ देखिए, यहाँ पे इसको हम लोग क भी पढ़ेंगे यहाँ पे और स भी है। सी यहाँ पे दोनों चीज बन के आया है, क भी बन करके आया है, स भी बन के आया है। तो पिछले रूल्स में यहाँ पे देखिए रूल नंबर 2 में क्या, अगर AOU या कोई कॉन्सोनेंट आता है तो क की तरह इसका प्रोनाउंसिएशन करेंगे। यहाँ पे देखिए कि सी के बाद ये जो सी आया है ये क्या है, कॉन्सोनेंट है, इसलिए इसको हम क जो है उच्चारण किए। उसके बाद यहाँ पे सी के बाद फिर देखिए आई है, तो इसलिए इसको हम लोग स का उच्चारण किए, तो ये हो जाएगा एक्सीडेंट, एक्सीडेंट। फिर देखिए यहाँ पे सी के बाद ई रहेगा तो स पढ़ेंगे इसको, आइस। सेंटर, सी के बाद ई है, सेंटर। सी के बाद ई है, सेंचुरी। ठीक है, यहां देखिए नाइस, सी के बाद ई है। अब एक यहाँ पे एक बड़ा सा वर्ड है, देखिए इसको क्या पढ़ेंगे। तो यहाँ पे सी है, इसको सी को क पढ़ेंगे कि स पढ़ेंगे, देखिए यहाँ पे तो सी के बाद क्या है, आई है, यानी इसको हम लोग स पढ़ेंगे, ठीक है, सरकम। यहाँ पे देखिए यहाँ पे दो सी आए, यहाँ पे भी सी है, यहाँ पे भी सी है, तो किसको क पढ़ना है किसको स पढ़ना है। तो रूल्स को देखिए ऊपर क्या है कि अगर सी के बाद आई आएगा तो स पढ़ेंगे, यानी इसका प्रोनाउंसिएशन स की तरह होगा, यानी कि CIR, सरकम, CUM, ठीक है। तो सी के बाद अगर यू रहेगा यहाँ पे तो क की तरह प्रोनाउंसिएशन करेंगे, तो ये आपका जो है इसको हम लोग स की तरह प्रोनाउंसिएशन करेंगे, इसको क की तरह प्रोनाउंसिएशन करेंगे। फिर यहाँ पे भी आया है सी, 3 बार सी आया है। अब इसको क्या पढ़ेंगे, स की क। अब यहाँ देखिए तो सी के बाद ई आया है, यानी इसको फिर इसको स पढ़ना है, यानी इसका प्रोनाउंसिएशन होगा सर्कमस्टेंसेस। सर्कमस्टेंसेस मतलब होता है हालत या परिस्थिति। देखिए सी का जो है आगे रूल्स देखते हैं। रूल नंबर 4 क्या है सी का, वी एड एच। अगर सी में अगर हम एच जोड़ देते हैं तो क्या बन जाता है, च बन जाता है, CH4 च। एंड सी डबल एच, अगर डबल एच जोड़ देते हैं उसमें ऐड कर देते हैं सी में तो सी डबल एच छ बन जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए चाचा, तो इसका कैसे बनेगा, CH4 च, और आ की मात्रा के लिए हम पहले आपको बता चुके ए लगता है, तो चा चा, ठीक है। उसी तरह से सी में एच जोड़ देंगे तो च बन जाएगा, CHAND, चंद्र बिंदु के लिए एन आता है, डी फॉर द। उसी तरह से यहाँ पे देखिए अगर सी में डबल एच जोड़ देते हैं तो क्या बन जाता है, छ बन जाता है। जैसे छोटा, CHHOTA, छोटा,
छाता, CHH, छ, आ की मात्रा के लिए TA से ता, छाता। ठीक है, अब आगे आइए, ये आपका जो है सी का इंपॉर्टेंट रूल्स है, साइलेंट वर्ड है। इफ देयर इज एस बिफोर सी एंड आफ्टर सी देयर इज EIY, मेक सी साइलेंट। मतलब क्या हुआ कि अगर सी के पहले एस हो और सी के बाद EIY हो तो क्या हो जाएगा, सी साइलेंट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए सी के पहले क्या है, एस है और सी के बाद आई है। ठीक है, यहाँ पे भी देखिए तो ये क्या, इसको हम क्या पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे यहाँ सी साइलेंट हो जाएगा। साइलेंट का मतलब लिखा उसको प्रोनाउंसिएशन नहीं करना है। ठीक है, तो इसको हम लोग पढ़ेंगे साइंस यानी विज्ञान। फिर यहाँ देखिए, यहाँ पे भी सी के बाद क्या है, ई है, सी के पहले एस है तो ये हो जाएगा सीन। ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी सी के पहले एस है और सी के बाद आई है तो ये हो जाएगा डिसिप्लिन। डिसिप्लिन मतलब अनुशासन। चलिए तो आते हैं अब डी के रूल्स के बारे में, डी के प्रोनाउंसिएशन रूल्स के बारे में जानते हैं। तो देखिए डी क्या है, डी यहाँ पे डी भी एक प्रकार का कॉन्सोनेंट है। ठीक है, दूसरा क्या है, इट कम्स फॉर द या द, यानी डी को हम लोग द भी पढ़ते हैं, कभी कभी द भी पढ़ते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए DON, तो इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, इसको हम लोग पढ़ेंगे डॉन। ठीक है, उसी तरह से DOLL, डॉल, डॉल मीन्स गुड़िया। यहाँ पे देखिए डी को हम लोग द भी पढ़ते हैं, द की तरह भी इसका उच्चारण होता है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है दादा, तो दादा के लिए क्या होगा, डी फॉर द, DA दादा। उसी तरह से देवानंद, देवानंद DEVANAND। तो यहाँ पे देखिए डी को हम लोग द भी पढ़ते हैं और ड भी पढ़ते हैं। अब आइए नीचे एक वर्ड है ये यहाँ देखिए दिल्ली, तो इसको हम लोग दिल्ली भी पढ़ सकते हैं, डी फोर का, क्योंकि जो है ड भी होता है, डी फोर द भी होता है। तो इसको हम लोग, बहुत सारे लोग दिल्ली बोलते हैं, इसको दिल्ली भी बोलते हैं, दिल्ली भी बोलते हैं। ठीक है, अब आइए डी फोर ड, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ड। ठीक है, ड़ नहीं, एक ये वाला र होता है, ये वाला र नहीं, ड़। इसमें क्या है, टंग आपका जो है ऊपर जो है आपका सटेगा। देखिए जैसे यहाँ पे देखिए सड़क, SADAK, यहाँ पे देखिए र के लिए डी आया है। फिर यहाँ देखिए लड़का, LADKA, लड़का। उसी तरह देखिए यहाँ पे पड़ोसन, PADO, र के लिए, ड के लिए यहाँ पे डी आया है, पड़ोसन। अब आइए आपका जो है, अगर हम डी में एच जोड़ देते हैं तो क्या बन जाता है, DH फॉर ध या फिर ध। जैसे यहाँ पे देखिए ढोल, ढ है यहाँ पे तो DHOL, ढोल। फिर यहाँ देखिए इसको एच जोड़ देते हैं डी में तो ध भी बन जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए धीरज, DHEERAJ, धीरज। अब आइए यहाँ पे देखिए, ये आपका जो है वेरी इंपॉर्टेंट रूल्स है। देखिए रूल नंबर 5 क्या है, रूल नंबर 5 है, इफ देर इज N, G या J आफ्टर D एंड मेक D साइलेंट। अगर D के बाद N आता हो, G आता हो या J आता हो तो D क्या हो जाएगा, साइलेंट हो जाएगा, यानी D को हम लोग वहां पे प्रोनाउंसिएट नहीं करेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए WEDNESDAY, बहुत सारे इसको लोग गलत पढ़ते हैं, इसको पढ़ते हैं वेडनेसडे, वेडनेसडे नहीं पढ़ेंगे, इसको गलत है ये। यहाँ पे देखिए डी के बाद क्या है, डी के बाद यहाँ पे एन आया है। ठीक है, डी के बाद एन आया इसलिए यहाँ पे डी साइलेंट है, इसको वेंसडे पढ़ेंगे। उसी तरह से यहाँ देखिए डी के बाद जी आया है तो यहाँ पे भी डी साइलेंट हो जाएगा, इसको हम लोग पढ़ेंगे ब्रिज। यहाँ पे देखिए BUDGET, डी के बाद फिर आया है जी, डी के बाद अगर जी आता हो या एन आता हो तो डी क्या हो जाता है, साइलेंट हो जाता है। तो इसको हम लोग पढ़ेंगे बजट।
अब आइए यहाँ पे देखिए, अगर डी के बाद जे आता हो, डी के बाद अगर जे आता हो तो डी क्या हो जाएगा, साइलेंट हो जाता है। यहाँ देखिए डी के बाद क्या आया है, जे आया है, यानी यहाँ पे डी को हम लोग प्रोनाउंसिएट नहीं करेंगे। इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, इसको बहुत सारे लोग इसको गलत पढ़ते, इसको पढ़ते एडजस्ट, एडजस्ट नहीं होगा, एडजस्ट पढ़ेंगे इसको, एडजस्ट। एडजस्ट मतलब समायोजित करना, ठीक करना। अब यहाँ देखिए इसको भी लोग गलत पढ़ते हैं, डी के बाद फिर आया यहाँ पे जे, यानी यहाँ पे बहुत सारे लोग 99% जो है स्टूडेंट्स इसको एडजेक्टिव पढ़ते, गलत बोलते हैं। एडजेक्टिव इसको हम लोग नहीं पढ़ते, एड नहीं है ये। यहाँ पे अगर डी के बाद अगर जे आता हो तो क्या हो जाएगा, डी जो है साइलेंट हो जाए आपको। इसको हम लोग पढ़ेंगे एजेक्टिव, इसको हम लोग पढ़ेंगे एजेक्टिव। ठीक है, उसी तरह से यहाँ पे देखिए इसको हम लोग डी के बाद फिर जी आया है, इसको हम लोग पढ़ेंगे एजन, ADZOURN, एजन। एजन का मतलब होता है टालना। ठीक है फ्रेंड, तो आगे जो है हम आपको इसी तरह से मेरे जो है बने रहिए। आपको जो है अच्छे से इंग्लिश में प्रोनाउंसिएशन सीखने के लिए ए से लेकर जेड तक का पूरा एक एक रूल्स में आपको बढ़िया से बताऊंगा। इंग्लिश तो बोल लेते हैं बहुत सारे लोग, ए से जेड तक आपने बचपन से पढ़ा होगा, लेकिन बहुत सारे लोग जो है इंग्लिश उच्चारण करने में, बहुत सारे वर्ड को प्रोनाउंसिएट करने में गलती करते हैं। तो हम आपको एक एक करके बताते जाएंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए।